बहुत तेज आवाज आपके कान में पहुंचे तो उसकी ध्वनि तरंगें वास्तव में आपके कान के पर्दे को फाड़ सकती हैं। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि इन ध्वनि तरंगों का दबाव आपके कान के अंदर की हवा से कहीं अधिक होता है। आपके कान के अंदर की हवा से ज्यादा दबाव वाली इन ध्वनि तरंगों के कारण ये दबाव बढ़ता जाता है, जिससे आपके कान का पर्दा फट सकता है, जिससे नाजुक झिल्ली टूट जाती है। अचानक आप उस कान से सुन पाना बंद कर देते हैं क्योंकि ये बहुत दर्दनाक रूप से फटना शुरू हो जाता है। अब कान का पर्दा आखिरकार ठीक हो जाएगा, लेकिन उसे सामान्य होने में कुछ हफ्ते लगेंगे।